सिर्फ 2 कच्चे आलू से आप यकीन नहीं करेंगे कि इतना क्रिस्पी और कुरकुरा नाश्ता बनकर तैयार हो सकता है। और इसे बनाकर आप बच्चों के लंच बॉक्स में दे सकते हैं, नाश्ते में खा सकते हैं, या अगर मेहमान आते हैं तो उन्हें भी बनाकर खिला सकते हैं। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने 2 कच्चे आलू को छीलकर और इसे अच्छे से धोकर ले लिया है। आलू जो है मीडियम साइज के हैं, बहुत ज्यादा बड़े नहीं है, बहुत ज्यादा छोटे नहीं है। अब हम इसे ग्रेटर की सहायता से अच्छी तरह से ग्रेट कर लेंगे। तो आलू को मैंने ग्रेट कर लिया है। अब इस आलू के जो लच्छे हैं ना, इन लच्छों को हम अच्छे से 2 से 3 पानी धो लेंगे, इसमें जो भी स्टार्च होते हैं वह निकल जाए। यहाँ पे मैंने आलू के जो लच्छे हैं अच्छी तरह से धो लिए हैं। अब हम गैस पे कढ़ाई रखेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे 1 कप पानी और गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे। और इसमें हम ऐड करेंगे 1 छोटी चम्मच नमक, 1 छोटी चम्मच जीरा, 1 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, 1 छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। सभी चीज़ों को अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और जो आलू हमने ग्रेटर से ग्रेट करके रखा है उन लच्छों को भी हम ऐड कर लेंगे। और गैस का फ्लेम हम मीडियम कर लेंगे और मीडियम फ्लेम पे हम 1 उबाल आने का वेट करेंगे। मीडियम फ्लेम पे 1 उबाल आएगा तब तक आलू के जो लच्छे हैं वो भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो देखिए ये बढ़िया से बॉईल हो रहा है। अब हम गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर लेंगे और इसमें हम ऐड करेंगे आधा कप सूजी। सूजी आप यहाँ पे बारीक मोटा कोई भी ले सकते हैं जो आपके पास हो। और इसे अच्छे से चलाते हुए हम मिक्स करेंगे। जब इस तरह से ये डो के जैसा बनकर तैयार हो जाए, बढ़िया से कढ़ाई छोड़ने लगे, तब हम गैस का फ्लेम ऑफ करके और इसे हम बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे और एकदम बढ़िया से इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो अब ये बिल्कुल अच्छे से ठंडा हो गया है। इसमें हम ऐड करेंगे 2 बड़े चम्मच चावल का आटा और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। जैसे हम आटा गूंथते हैं बिल्कुल उसी तरह से इसे मसलते हुए गूंथ लेना है। चावल का आटा ऐड करने से हमारा जो नाश्ता है ना, बहुत ज़्यादा ऑयल ऑब्जॉर्ब नहीं करता है और ये एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा बनकर तैयार होता है। 1 छोटी चम्मच ऑयल लेंगे जिससे कि डो में चिकनाहट आ जाए और अच्छे से मसलते हुए गूंथ लेंगे। तो ये जो डो है एकदम बढ़िया सॉफ्ट बनकर तैयार हो गया है। अब हम इसके छोटे छोटे से वड़े बनाकर तैयार करेंगे। तो यहाँ पे मैं वड़ा बनाकर तैयार कर रही हूँ। आप चाहें तो बॉल्स बना सकते हैं, रोल्स बना सकते हैं, टिक्की बना सकते हैं। जैसे शेप में आप इसे बनाना चाहें वैसे शेप में बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो यहाँ पे जैसे मेंदू वड़ा होता है उसी शेप में मैंने इसे बनाकर तैयार किया है। तो देखिए इसी तरह से हमें जो सभी है वड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। ये जो नाश्ता है बहुत ही इजी है इसे बनाना। मात्र आप इसे 10 से 15 मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं और बहुत ज़्यादा सामग्री की भी आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पे मैंने सभी वड़े जो है बनाकर तैयार कर लिए हैं। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो गैस का फ्लेम हम हाई रखेंगे, ऑयल को गर्म कर लेंगे और इसमें हम वड़े को ऐड करेंगे और एकदम बढ़िया से इसे हम क्रिस्पी होने तक फ्राई करेंगे। ये जो सूजी है इसका बहुत ज़्यादा कलर गोल्डन ब्राउन नहीं करना है, हल्का सा इसका सुनहरा कलर आने तक हम इसे फ्राई कर लेंगे। क्योंकि ये जो सूजी है ना, अगर आप इसे ज़्यादा गोल्डन ब्राउन करेंगे ना तो ये देखने में बहुत बढ़िया नहीं दिखेगा। तो देखिए एकदम परफेक्टली फ्राई हो गया है, क्रिस्पी भी हो गया है और बस इसी तरह का हमें हल्का सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई करना है, यानी सुनहरा कलर आने तक फ्राई करना है। तो अब मैं इसे निकाल ले रही हूँ और बाकी के जो बचे हुए वड़े हैं ना, इसी तरह से हम कढ़ाई में ऐड करेंगे और फ्राई कर लेंगे। तो ये हमारा एकदम क्रिस्पी कुरकुरा चटपटा नाश्ता जो है बनके तैयार हो गया है। आप इसे बनाकर बच्चों को दीजिए, मेहमानों को दीजिए, खुद भी खाइए, बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स आप भी इस रेसिपी को जरूर ट्राई करिए और रेसिपी अच्छी लगे तो हमें कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए।